चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। भारत जैसे प्राचीन संस्कृति वाले देशों के विकास को लेकर यह सवाल बहुत प्रासंगिक है कि आधुनिक और अत्याधुनिक होते जा रहे इस विश्व में हमारी संस्कृति व सभ्यता की प्राचीन परंपरा की क्या भूमिका रहे। भारतीय समाज में जिस चिंतन एवं जीवन शैली का विकास हुआ वह हमारे इतिहास के विविध पड़ावों और संदर्भों में संभव हुआ है, किंतु आधुनिक विश्व का संदर्भ भारत के प्राचीन इतिहास से इतना भिन्न है कि सवाल उठता है कि भारत आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में अपनी परंपरा से बिल्कुल पल्ला छुड़ा ले या अपनी सांस्कृतिक परंपरा का विकास करते हुए विश्व के आधुनिकीकरण से अपने समाज को एक भिन्न प्रकार से विकसित करे। पैरा आधुनिकीकरण एक सापेक्षिक अवधारणा है। जब जब समाज में तेजी से परिवर्तन के मोड़ आते हैं तब पहले से चली आ रही परंपरा एवं परिवर्तन की नई दिशा के बीच संघर्ष होता है और तभी आधुनिकीकरण का सवाल उठ जाता है। किंतु आधुनिक विश्व में परिवर्तन की प्रक्रिया इतनी अभूतपूर्व है और इतनी तेज भी है कि इतिहास में पहले कभी भी आधुनिकीकरण जैसा सवाल इस पैनेपन के साथ पैदा ही नहीं हुआ जैसा कि आज हुआ है। फिर यदि परिवर्तन एक समाज की अपनी ही अंत्यक्रिया के फलस्वरूप हो जैसा कि पश्चिम में हो रहा है तो वह सुपाच्य होता है, किंतु यदि वह बाहरी समाजों के संपर्क के फलस्वरूप संभव होता है तो उस परिवर्तन पर सवाल अधिक खड़े होते हैं। आज भारतीय समाज न केवल अपने आंतरिक कारणों से तेजी से बदल रहा है बल्कि अन्य देशों के समाजों के साथ हो रहे तकनीकी, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक क्षेत्रों के संपर्कों के कारण भी विविध एवं विचित्र दिशाओं में बदल रहा है। इसलिए पूर्व 2 शताब्दियों से भारतीय समाज में परंपरा और आधुनिकीकरण का यह व्यापक प्रश्न विचारणीय रहा है। प्रयोग से गरीबी एवं बीमारी जहां सैकड़ों वर्षों से स्थापित मनुष्य की कमजोरी एवं भाग्य के रूप में मानी जाती थी, अब उसका पूरी तरह से उन्मूलन किया जा सकता है। भारतीय समाज में यह महत्वपूर्ण एहसास अभूतपूर्व है। जिस गति से तकनीकी का प्रसार होता गया उसी गति से समाज में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया तेज होती गई। आज बीमारियों को दूर करने के लिए अस्पतालों का जाल बिछा है। सभी के लिए विद्यालय एवं विश्वविद्यालय का प्रसार हुआ है तथा परिवहन, संचार, औद्योगिक उत्पादन आदि के क्षेत्र में जिस तेजी से परिवर्तन आया है उससे भारतीय समाज अपने मध्यकालीन स्वरूप से बहुत भिन्न हो गया है। भारतीय परंपरा के परंपरागत साधन खेती, पशुपालन, उद्योग आदि में क्रांतिकारी परिवर्तन आए हैं तथा एक अनपढ़ किसान ने भी तकनीकी के उपयोग में अपनी आस्था व्यक्त कर अपनी आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाया है। पैरा भारतीय समाज के आधुनिकीकरण की दूसरी प्रक्रिया राजनीतिक क्षेत्र में हुई है। राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि उसको एवं उसकी संतान दर संतान को राजा मानने वाला समाज आज लोकतांत्रिक प्रक्रिया के अंतर्गत जनप्रतिनिधि के रूप में स्वतंत्र राजनेता चुनता है तथा उसे एक निश्चित अवधि के बाद
बदल भी देता है। आज हमारे आम नागरिक की राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राजा की मर्जी पर निर्भर नहीं है, बल्कि भारतीय समाज के हर सदस्य का मौलिक अधिकार और उसके विकास की आधारभूत शक्ति बन गई है। स्वतंत्रता के साथ साथ समानता की अवधारणा ने भी भारतीय समाज को गहराई से प्रभावित किया है। पहले एक व्यक्ति की आर्थिक सामाजिक स्थिति ईश्वर और भाग्य की देन मानी जाती थी, किंतु अब वह राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था का परिणाम मानी जाती है। अब विश्वास किया जाता है कि इन व्यवस्थाओं में परिवर्तन करके समानता स्थापित की जा सकती है। मध्यकाल में भारतीय राजनीतिक में सहभागिता के अनेक स्तर थे तथा आम आदमी की राजनीतिक भागीदारी नहीं के बराबर थी। अब राजनीतिक समानता के आधार पर सामान्य व्यक्ति से लेकर राष्ट्रपति तक सभी को केवल एक ही वोट देने का अधिकार प्राप्त है। पैरा भारतीय समाज में सबसे अधिक क्रांतिकारी परिवर्तन सामाजिक क्षेत्र में हुआ है। यह समाज भिन्न जातियों में बटा हुआ इतना अधिक गैर बराबरी लिए हुए था कि कुछ जातियां अन्य के लिए अस्पृश्य समझी जाती थी। ये जातिगत भेद भी ईश्वर प्रदत्त समझे जाते थे, किंतु सामाजिक क्षेत्र में जो समानता आधारित नई चेतना पैदा हुई, उसके फलस्वरूप भारत के पुनर्जागरण काल से ही सामाजिक परिवर्तन की आंधी आई तथा अस्पृश्यता एवं जातिगत भेदभाव के विरोध में वातावरण बनने लगा। आज इस दिशा में काफी प्रगति हुई है तथा जातिगत भेदभाव एवं संकीर्णता का समाज अब पिछड़ा माने जाने लगा है। विश्व के अन्य समाजों के संपर्क से भारतीय समाज पर गहरा असर पड़ा तथा मनुष्य मात्र में समानता एवं गौरव की भावना केंद्रित हुई। पिछड़ी जातियों के विकास को लेकर व्यवस्थित रूप से भारतीय राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था में आरक्षण आदि के जरिए विशेष प्रयत्न किए गए हैं। 1789 ईस्वी में हुई फ्रांसीसी क्रांति ने जिस स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व का बिगुल बजाया था, 1848 ईस्वी में मार्क्स ने साम्यवाद का घोषणा पत्र प्रकाशित करके दुनिया भर के मजदूरों को एक होने तथा शोषण से मुक्त 19वीं शताब्दी से यूरोप में शुरू हुई आधुनिकता की प्रक्रिया भारत में भी प्रारंभ हुई, क्योंकि हम उस समय यूरोप के सिरमौर राष्ट्र ब्रिटेन से प्रशासित थे। ब्रिटेन एवं अन्य यूरोप के राष्ट्रों से भारत का न केवल राजनीतिक एवं आर्थिक जुड़ाव स्थापित हो गया था, बल्कि सामाजिक, सांस्कृतिक एवं विशेष रूप से शिक्षा की दिशा में भी हम प्रभावित होने लगे थे। इसलिए भारतीय समाज में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया 18वीं शताब्दी के अंत से ही शुरू हो गई थी, जो अनवरत जारी है। अब विश्व एक गांव बनता जा रहा है और विभिन्न समाज एवं संस्कृतियां गांव के विभिन्न मोहल्लों की तरह रहने लगी हैं। मीडिया के विभिन्न साधनों के द्वारा सूचना का आदान प्रदान इतना त्वरित एवं व्यापक है कि विश्व की सभी संस्कृतियां एक दूसरे के साथ पारदर्शी रूप में खड़ी हैं। परिवहन के समस्त साधनों ने सभी समाजों के लोगों को एक दूसरे के निकट लाने में सहयोग किया है। व्यापक स्तर पर उत्पादन, वितरण एवं उपभोग से विश्व की अर्थव्यवस्थाएं आपस में गुथ गई है। पैरा उदारीकरण एवं भूमंडलीकरण के कारण राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं के स्थान पर एक विश्व अर्थव्यवस्था विकसित हो रही है। वैज्ञानिक एवं तकनीकी के विकास ने न केवल
वैचारिक क्रांति की एक सतत प्रक्रिया शुरू कर दी है, बल्कि जीवन निर्वाह के एक से साधनों ने समस्त संस्कृतियों की जीवन शैलियों में समानता की अनवरत प्रक्रिया प्रभावित की है। इस प्रकार अन्य लोगों की तरह भारतीय समाज भी परिवर्तन की एक ही विश्व नाव में सवार हो गया है। समाप्त।